Hey guys, how are you? I'm fine. I hope you all are going well. This is another review I'm going to share with you. This is a festive season, and everyone is doing some kind of shopping because all shopping sites are giving so much discount. So, I have bought one noise smartwatch, and I'm going to share the review about the same video, all guys. So, let's just not waste another time and just unbox the smartwatch. As you can see, मुझे ये ऐसे पैकेजिंग में अवेलेबल हुआ है। ये मैंने फ़्लिपकार्ट से ऑर्डर किया है एंड इसकी प्राइसिंग अराउंड 1700 मुझे पड़ा है। बट अभी क्योंकि ज़्यादा डिस्काउंट चल रहा है तो यू कैन बाई इट। आई थिंक ये 1200 में भी अभी फ़्लिपकार्ट पे अवेलेबल है। आप देख सकते हैं कि थोड़ा ऐसे इसकी पैकेजिंग है। मैं इसको ओपन कर रही हूँ। ये जैसे आप देख सकते हैं ब्लैक कलर का बॉक्स है। इसमें मुझे स्मार्ट वॉच अवेलेबल हुई है। मैंने ब्लू कलर की स्मार्ट वॉच ऑर्डर की थी। सो लेट्स सी हाउ इट्स गोइंग टू लुक। ये आप देख सकते हैं इसके कुछ फीचर्स यहाँ पे शो किए हुए हैं उन्होंने। आई थिंक दिस इज़ नॉट विजिबल इफ़ यू कैन सी। ये वॉच के आउटसाइड है, आप देख सकते हैं इस वॉच का आउटसाइड एरिया। एंड ये कुछ इसकी डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, लाइक ब्रांड, प्रोडक्ट नेम, कलर एंड ऑल सब कुछ दिया हुआ है। आई थिंक इफ़ यू कैन सी। सो ओके, दिस इज़ काइंड ऑफ स्टिकर्स इसमें है नॉइस के ब्रांड का। ओके, ये हमारी वॉच है। यू कैन सी दिस। इसकी पैकेजिंग मुझे बहुत अच्छी लग रही है, एज यू कैन सी। दिस इज़ अ नॉइस वॉच एंड ये ब्लू कलर में है, आप देख सकते हैं। आई रियली लाइक इट एक्चुअली। इसके काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं, जस्ट नॉट अ वॉच। आप इसको अपने डिवाइस के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। इसके साथ इसका एक चार्जिंग पॉइंट हमें मिला है। ये चार्जर है। ये मैं आपको एक्चुअली इस वीडियो के एंड में बताना चाहूँगी कि इसको चार्ज कैसे हम कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका मटेरियल इतना सॉफ्ट है। इस क्वालिटी बहुत ही मुझे इसकी पसंद आई है स्मार्ट वॉच की। एंड आप देख सकते हैं ये इसके एक्चुअली चार्जिंग पॉइंट्स हैं जो इसके बैक साइड पे दिए हुए हैं वॉच के। यहाँ से हम इसको मैग्नेटिक चार्ज कर सकते हैं और इसकी जो एक्चुअली चार्जिंग वैलिडिटी होती है वो अराउंड 15 डेज़ ये चल जाता है इफ़ आफ्टर चार्जिंग वंस। सो अगेन दिस इज़ इस चार्जिंग पॉइंट्स एंड इन द चार्जर। नेक्स्ट हमारे पास जो है इन्होंने एक वारंटी कार्ड भी अवेलेबल हुआ है। ये एक वारंटी कार्ड है, एज यू कैन सी इफ़ यू कैन रीड। हमें यू हैव टू स्कैन दिस कोड एंड आफ्टर स्कैनिंग दिस कोड दिस इट्स वारंटी विल बी रजिस्टर्ड। यू हैव टू गो टू नॉइस site, as you can see, and scan this code, and after scanning it will be registered for the warranty. And next we have this menu I got with this watch. इसके अगर मैं मेन्यू की बात करूँ तो मेन्यू में इन्होंने इसके बारे में काफ़ी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है कि आप इससे क्या क्या फ़ीचर्स ये प्रोवाइड करते हैं, लाइक हार्ट रेट, वी कैन काउंट दी स्टेप्स, स्ट्रेस, अलार्म क्लॉक, स्टॉप वॉच, timer, and it can be used for music, weather information, reminders, flashlight. So much features it is providing. So I think this is really, you guys must give it a try. All are these features this watch is going to provide. So not only watch, we can use it for like daily attending calls while we are driving and for listening music. So yeah, this is a multi-purpose watch. So this is about the menu. And ओके, सो कमिंग टू द चार्जिंग पार्ट ऑफ द स्मार्ट वॉच। हमारे पास ये भी चार्जर अवेलेबल हुआ है। इस चार्जर के जो मैग्नेटिक पॉइंट्स हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, ये हमें कनेक्ट करने हैं जो हमारी स्मार्ट वॉच है उसके बैक एंड पे जो चार्जिंग पॉइंट्स दिए हुए हैं यहाँ पर, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। एंड जो अदर पार्ट है जो चार्जर का, वो हमें कनेक्ट करना है अडेप्टर के साथ। इट विल चार्ज द स्मार्ट वॉच। This is about the charging of the smartwatch.
So this is all I got from Noise for 1700, this smartwatch, and I really like the product. I like the quality as well. So I'm just going to use it, and if you want me to share the review after using it, then you can comment. And if you like the video, do subscribe and like and share also, so that I can review more products with you all, guys. So this is for all for today's video, guys. If you have any suggestions regarding the video, please don't forget to comment and do subscribe, guys. And we will meet in the next video again. Till then, take care of yourself, enjoy festival seasons, and enjoy shopping, and enjoy everyone. Bye.